बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाजरीन। आज रात बुध 7 अगस्त और जुमेरात 8 अगस्त के रोज़ मुल्क भर का मौसम कैसा रहेगा। मानसून हवाएं कब तक फ़ाल रहेंगी और मानसून में मुतवक्के जो ब्रेक है वो कब तक जारी रहेगा। मुल्क के बालाई वस्ती शुमाल मशरक़ी इलाकों में कब तक तूफ़ानी बारिश होगी। तमाम तर तफसीलात वीडियो में मौजूद, इसलिए वेदर वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब भी कर दें। बहुत शुक्रिया। वेदर आने वाले 24 से 48 घंटों के दौरान खलीज बंगाल से और बहरा अरब से आने वाली नामालूम ताकतवर मानसून हवाएं जो हैं मुल्क के बालाई वस्ती शुमाल मशरकी और जनूबी और शुमाल मगरबी पंजाब में दाखिल होंगी, जिसके बाद पंजाब के 70-80% इलाकों में तूफ़ानी मूसलाधार बारिशों का इम्कान मौजूद है। इस दौरान वेदर सिंध के बालाई वस्ती इलाकों में भी तेज़ बारिशों का इम्कान मौजूद रहेगा। कराची की बात की जाए तो कराची में फ़िलहाल मानसून सिस्टम का कोई इम्कान नहीं है। हल्की फुल्की बारिश का सोमालियन थर्स के बायस आने वाले 2 से 3 रोज़ तक बारिश का इम्कान मौजूद रहेगा। वेदर से अब बात की जाए मुतवक्किल सिस्टम की, तो मॉडल्स भी अब दिखा रहे हैं कि कोई मॉडल दिखा रहा है कराची के करीब से गुजरेगा और कोई मॉडल कराची के आसपास भी नहीं ला रहा, लेकिन हतमी फोरकास्ट तो यही लगती है कि मॉडल्स के मुताबिक कि जो सिस्टम है उससे कराची में कोई बारिश का इम्कान नहीं मौजूद। लेकिन वेदर लवर्स बड़ी खुशखबरी ये, खलीज बंगाल से उठने वाली मानसून हवाओं में फ़िलहाल तो कमी आएगी। 8 तारीख से, कल से 8 से 20 अगस्त तक मानसून में जो है ब्रेक का जो है इम्कान है। लेकिन वेदर लवर्स बड़ी खुशखबरी ये है कि 20 अगस्त के बाद मुल्क के तमाम इलाकों में खासूसन कराची समेत सिंध में बड़ी तूफ़ानी बारिशों का इम्कान मौजूद। नाजरीन, आने वाले दिनों के दौरान लानीना वेव्स एक्टिव होंगी और जो मैरी टाइम वेव्स हैं वो भी एक्टिव होंगी, जिसके बायस खलीज बंगाल बहुत ज़्यादा एग्रेसिव नज़र आ सकता है और कराची और सिंध में काफ़ी तबाहकुन बारिशों का बायस बन सकता है। लेकिन कराची वालों को दुआ करनी होगी कि इस बार उनकी किस्मत भी उनका साथ दे, क्योंकि पिछले आने वाले सिस्टम साजगार सूरत हाल के बायस भी असरअंदाज ना हो पाए। सुबह सिंध वाले तो तैयारी पकड़ें, फ्लैश फ्लडिंग और अर्बन फ्लडिंग का खतरा बेहद बड़े पैमाने पर मौजूद। मुल्क के बलाई वस्ती शुमाल मशरकी इलाके और पंजाब के 90 से 100% इलाकों में आने वाले 1 से 2 रोज़ तक बारिशों के सिलसिले जारी रहेंगे और आने वाले 3 से 4 रोज़ तक मुल्क के जनूबी और वस्ती इलाकों में भी बारिशों के सिलसिले जो हैं अपने जो हैं जोबन पर जारी रहने का इम्कान है। मतलब अगर किसी भी इलाके का मौसम जानना है तो कमेंट में आगाह करें। अल्लाह हाफिज़।